हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉगिंग वीडियो। आज मैं बनाने वाला हूँ सॉइल। इससे आप लोग देखिए। A few minutes later. तो ये है वो सॉइल। इसमें क्या क्या डालना चाहिए आप लोग कमेंट कीजिए गाइस। कमेंट में बताओ कि इसमें क्या क्या डालना है, मुझे भी अच्छा से नहीं मालूम। आज के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वाचिंग गाइस। लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय गाइस।